क्या आपको पता है दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज भारत में है, जो आसमान को छूते हुए चेनाब नदी के ऊपर खड़ा है। जी हाँ, ये है चेनाब ब्रिज, जिसकी ऊंचाई एफिल टावर से भी ज्यादा है। 370 मीटर ऊंचा ये ब्रिज जम्मू और कश्मीर को एक नई पहचान दे रहा है। यह ब्रिज 40 टन TAT के बराबर विस्फोट को भी झेल सकता है, जो इसे सुरक्षा की दृष्टि से बहुत मजबूत बनाता है। कभी यहाँ पहुँचना सपना था, आज ट्रेनें बादलों के ऊपर से गुजरती हैं। चेनाब ब्रिज को बनाने में करीब 22 साल का लंबा समय लगा है, जो इंजीनियरिंग का एक शानदार कारनामा है। तभी तो इसे कहा जाता है भारत की इंजीनियरिंग का ताकत।